तो दोस्तों अपनी गाड़ी एक्टिवा जैसे कि बताया था फर्स्ट पार्ट उसको मिल जाएगा आपको। इसको हमने खोले जो ऑयल पीती थी गाड़ी, ऑयल की वो पीती है अपनी। ऑयल पीने का जो रीज़न होता है ये होता है पिस्टन में गैप वगैरह आ जाता है, तो यहीं से ऑयल ऊपर निकलता है और प्लग में आता है। ठीक है, पिस्टन डलेगा उसमें नॉर्मल, तो ये होते हैं हेड के वॉल्व जिससे गाड़ी सेटिंग वगैरह होती है। ठीक है, ये अपना हो गया। और क्या होता है जब गाड़ी पर नया स्टैंड लगाते हैं तो पूरा इंजन ये उठ जाता है। तो इसमें डलते हैं क्या, ब्रैकेट वाले पुश। ये भी डलवाना जब भी आप खुलवाएं इंजन और गाड़ी पुरानी हो गई या फिर नया स्टैंड लगाते हैं अपन, पूरा गाड़ी का इंजन हिल जाए नया स्टैंड लगाने में, ये वाले पुश ख़राब हो जाते हैं। याद रखना दोस्तों। ठीक है, अब उसका सामान बन के आ जाए और बताते हैं आपको क्या सामान डला है उसमें और क्या नहीं डलाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।